मैं अपने सभी भाइयों को कहना चाहता हूं कि जब अगर आपको एक बार मौका मिल रहा है टाइपिंग देने का, तो क्यों इतना बड़ा रिस्क ले रहे हैं आप? ऐसे लोग की बात मान लेते हैं कि 1 मिनट टाइपिंग आ जाएगी। इन भाइयों को देखिए, ये नए नहीं हैं, ये आपसे अधिक अनुभव रखते हैं। इन्होंने एक बार एग्ज़ाम नहीं दिया है। हमारे साथ 1400 वैकेंसी आई थी, उसमें भी टाइपिंग दिए थे। उससे पहले भी टाइपिंग सीखे हैं और टाइपिंग सीख चुके हैं। उसके बाद इन लोग की स्पीड देखिए आप। देखिए, टाइपिंग सीखना बड़ी बात नहीं है। टाइपिंग सेंटर पे जहाँ टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे, वहाँ पे आपकी स्पीड के साथ एक्यूरेसी और उसके साथ टाइपिंग निकलना, ये बहुत बड़ी बात है। 1400 वैकेंसी आई थी, 3600 लोग फेल हो गए थे टाइपिंग में। क्या वो टाइपिंग नहीं सीखे थे? वो 1 महीना वाले थे, जो 1 महीना टाइपिंग सीखता है ना, वो वाले थे वो लोग, जो लोग फेल हो गए थे। ये हमसे और आपसे अधिक अनुभव रखते हैं और इनको ये भी अनुभव है कि टाइपिंग सेंटर पे क्या माहौल होता है। आप इनके हाथों की स्पीड देखिए, उंगलियां रखने का तरीका देखिए, कैसे उंगलियां ये कीबोर्ड पे चला रहे हैं, उसको देखिए। कोई आपसे ये कह सकता है आपको मोटिवेट करने के लिए कि कोई बात नहीं, अभी एग्ज़ाम की तैयारी कर लो और जब एग्ज़ाम निकल जाएगा, टाइपिंग डेट आ जाएगी, तब टाइपिंग सीखना। मैं लिख के दे रहा हूँ, टाइपिंग नहीं सीख पाएंगे आप। टाइपिंग नहीं सीख पाएंगे आप। जैसे प्री के साथ ना इंसान मेंस की तैयारी करता है, वैसे एग्ज़ाम के साथ आप टाइपिंग की तैयारी कीजिए। एग्ज़ाम के साथ 1 घंटा टाइपिंग की तैयारी कीजिए। मैं ये बात कई बार कहता हूँ, लेकिन लोगों को ना मेरी बातों का मजाक लगता है। लेकिन वही लोग आखिरी में पछताते हैं, जब जो गलती कर चुके होते हैं उसको सही नहीं कर सकते। एक बार आपका एग्ज़ाम हो गया, आपके नंबर नहीं आए, तो क्या मौका मिलेगा दोबारा कि उस गलती को सही कर लें? और एग्ज़ाम भी हो गया, एग्ज़ाम क्लियर हो गया, टाइपिंग की डेट आ गई, टाइपिंग हो गई और आपका क्लियर नहीं हुआ, तो क्या फिर मौका मिलेगा टाइपिंग क्लियर कर लें? क्योंकि एक भर्ती जाने के बाद 2-3 साल लग जाता है दूसरी भर्ती आने में। और मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, एक बात ये आप जान लीजिए, 2-3 साल ना इंतज़ार नहीं होता है। और उम्र आपकी इतनी तेज़ भागती है कि कब 21 से 28 हो गए, 28 से 32 हो गए, 32 से 40 हो गए, नहीं जान पाएंगे आप। ये उनके लिए बता रहा हूँ जो मेरे भाई या बहन जो हैं स्पेशल क्वालिफ़िकेशन नहीं रखते हैं। उनके लिए बस यही माध्यम है, ये उनके लिए है। और जो स्पेशल क्वालिफ़िकेशन रखते हैं ना, वो इस बात को समझेंगे ही नहीं और मुझे उनको समझाना भी नहीं है। ये वीडियो उनके लिए है जो बहुत हताश और बहुत परेशान है। तो मैं उनसे कहता हूँ कि जब इतना आपने परेशानी झेल ली, स्ट्रगल झेल लिया, इतनी तकलीफ़ें झेल ली, तो क्या 5-6 महीने तकलीफ़ें और नहीं झेल सकते हैं? 5-6 महीने तकलीफ़ें झेल लेंगे तो उसके आगे का जो भविष्य है आपका बहुत ही सुंदर हो जाएगा, बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो भाई, मैं आपसे कह रहा हूँ कि किसी को भी फॉलो मत कीजिए। टेलीग्राम पे लोग देख रहे हैं कि कोई जॉब अलर्ट है, जॉब हब है, जॉब पता नहीं क्या क्या है। ऐसे लोगों की आप न्यूज़ सुनते हैं और परेशान हो जाते हैं। 23.4, 27.6 की स्पीड, 40.6 की स्पीड, 34.2, 41.2, 39 की स्पीड। टॉपर भाई साहब ये हैं प्रियंका, 30.8 की स्पीड इनकी आई, टॉपर हैं ये लड़कियों में। 26.6 की स्पीड इनकी है, 29.4, 24.2, ये फेल हो चुके हैं।